आप कहते ठीक हूँ मैं गाइस, आप भी अच्छे होंगे गाइस। आई होप आप भी अच्छे होंगे गाइस। गाइस मेरी मम्मा मार्केट गई थी तो मेरी मम्मा ने क्या लाई ये देखिए ये सब लाई है गाइस। ये डायनासोर है, ये जो है ना, ये देखो ये जो है ना, इसको फुला के इससे लड़ाई कर सकते हैं। और ना ये देखिए गाइस बहुत बड़ा बड़ा चीज, बहुत पॉपकॉर्न भी बड़ा बड़ा देखिए गाइस यहाँ पर है। और गाइस देखिए कितना बड़ा पॉपकॉर्न आपको पॉपकॉर्न। और अच्छा गाइस तो मैं आपको चीज दिखाता हूँ, कितना बड़ा चीज हमने रखा हुआ है। आपको कुकड़े दिखाता हूँ, ये है गाइस एक और है वो अंदर है, ये है किचन गया है गाइस, कम दिया है, बहुत अच्छी लगते हैं गाइस इतना अच्छी। गाइस इसको मैं साइड रख देता हूँ। अब आती है इतनी बारी एक ये ऐसा डायनासोर है जो इसको फुला के लड़ाई कर सकते हैं इसके साथ। अब मैं इसको ओपन करता हूँ गाइस। तेल लगे हुए हैं गाइस, गाइस यहाँ से ओपन होता है गाइस। फुलाना फाइट करना है, बहुत बड़ा है गाइस। अब मैं इसको निकाल के दिखाता हूँ, निकाल के बहुत बड़ा भी है गाइस, निकल ही नहीं पड़ा है मुझे गाइस। इसका वेट जो है बहुत भारी है। ये गाइस ये अच्छा दिखता है। यहाँ पर इसको खाली हवा भर के फाटिंग करना है बस। गाइस मैं तो खोल चुका हूँ लेकिन इतना बड़ा है गाइस, बोले है ना शॉप वाले जितना भी लंबा हो जाएगा ये गाइस। यहाँ पे एयर बढ़ाता है गाइस तो इससे बंद कर दिया जाता है गाइस। शॉप बंद है इसलिए आपको ये कल फुला के दिखाऊंगा, इसलिए ये गाइस तो ऑनलाइन भी मिल रहा है गाइस, मार्केट भी मिल रहा है। जल्दी से जाइए लीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगा गाइस। लाइक करेगा और वीडियो अच्छा जाएंगे। बाय बाय गाइस, नेक्स्ट वीडियो पे मिलते हैं।